तो बच्चों आज हम बनाने वाले हैं रोड रोलर का ड्राइंग, वो भी बहुत ही आसानी से। तो किस किस को ये ड्राइंग सीखना है जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलो सीखते हैं ये प्यारा सा ड्राइंग। तो बच्चों अब हमारा ड्राइंग कंप्लीट हो चुका है। अब थोड़ा हम इसका आउटलाइन कर लेते हैं। चलो बच्चों तो अब कलर फिल करते हैं।